हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मोबाइल मिस्टर स्पेशली। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे ईयरफोन की अनबॉक्सिंग। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और सब्सक्राइब करने के बाद जो नोटिफिकेशन आ रहा होगा उससे दबाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम इस ईयरफोन का अनबॉक्सिंग करेंगे। दोस्तों, इस ईयरफोन का नाम है बोल्ट ईयरफोन, जिसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे भी। तो इस ईयरफोन का करेंगे अनबॉक्सिंग। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। तो दोस्तों, चलिए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, ये मैंने पर्सनल यूज के लिए खरीदा है। तो आप खरीदना चाहते हो, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप वहां से भी आप खरीद सकते हो या फिर आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, इसका मडपीस इसका ब्रांड। तो दोस्तों, इसका कुछ फीचर्स आपको बता देता हूँ। इस पे आपको डीप बेस मिल जाएगा और आपको माइक देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको जो है एल साइज का जो है ईयरफोन आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको 1 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों, एक खोल के देख लेते हैं इसके अंदर है क्या। चलिए, तो दोस्तों चलिए इसे खोल लेते हैं। इसके अंदर ये आपको पाउच मिल जाएगा और ये वारंटी कार्ड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर और कुछ नहीं मिलेगा। इसे साइड कर लेते हैं। देखते हैं इसके अंदर आपको आपका जो है ईयरफोन मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका जो है आपका ईयरफोन और इस पे कुछ ईयर पाउच और इस पे और कुछ नहीं मिलता। ये जो है दोस्तों, आपका बैग बहुत अच्छा खासा मिल जाएगा आपको, कुछ लेदर टाइप का। चलिए इसको साइड कर लेते हैं। देखिए ये ईयरफोन। तो दोस्तों, इसका मैं आपको साउंड क्वालिटी आपको सुना देता हूँ, आप सुन लीजिएगा। तो दोस्तों, मैं इसका आपको साउंड क्वालिटी सुना देता हूँ मैं अपने दूसरे फ़ोन से। चलिए आपको सुना देता हूँ, आप सुन लीजिएगा। तो दोस्तों इसका आप साउंड सुन सकते हो, डीप बेस है।
तो दोस्तों इसे पहनने में भी बहुत कंफर्टेबल है, आप बहुत स्टाइलिश और गुड लुकिंग देखोगे। तो दोस्तों अगर आप इसे बाय करना चाहते हो, मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी आप चेक कर सकते हो या फिर आप बाय कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Broken, don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul.